सो हेलो एवरीवन विवान हर महादेव राधे राधे गाइस कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे हो अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हो गए सो गाइज़ आज मैं आपके लिए एक्वेरियस राशि के लिए रेस्ट ऑफ द ईयर जो फोर मंथ्स रह रहेंगे हमारे कैसे रहेंगे ओके सो आपके सामने गाइस आपके डेक है ओके सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग कुम्भ राशि के लिए रेस्ट ऑफ द ईयर ट्वेंटी कैसा रहेगा ओके ऑल्सो गाइज अगर आप लोग न्यू हो चैनल पे गाइस तो सब्सक्राइब टू तो माय चैनल आइकन को दबा देना ऑल पे सेट कर देना ओके एंड ऑल्सो अगर आप लोग पर्सनल रीडिंग बुक करवाना चाहते हो तो मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे लिंक डिस्क्रिप्शन में है टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर अगर आपको चैनल चान, के मेंबर बनना है तो आप ज्वाइन बटन को भी दबा कर मैंबर बन सकते होके okay? आपको अपने पर्क्स के अकॉर्डिंगली देख लेना है एक्वेरियस कुंभ राशि कैसा रहेगा रेस्ट ऑफ द ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री कैसा रहेगा आपका बचा हुआ साल यहाँ पे ओमेगाड थ्री ऑफ सोट्स ऑफ स्वॉर्ड्स ऐसी कुछ चीज़ें हैं ना जो क्या थी ये कार्ड्स तीनों ही कार्ड्स ओके फाइव ऑफ वार्नस चैम्परस थ्री ऑफ वार्ड टू ऑफ वार्नस आई थिंक यस ओके मुझे ऐसा लग रहा है ओके टू ऑफ पेंटिकल्स कुंभ राशि कैसा रहेगा रेस्ट ऑफ द ईयर दो हजार तेईस आपके लिए ओके okay, दो कार्ड्स और आना चाहते हैं गाइस सो लेने ही पड़ेंगे हमें अब ये ओके बॉटम ऑफ द डेक गाइस यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है मिडिल नर्ज़िस गाइस यहाँ पे आपके लिए हैं फाइव ऑफ कप सो मई गर्ट कैप्रिकॉन की भी कुछ दो साइंस यही थी आई थिंक ओके सो गाइस यहाँ पे मुझे दिख रहा है बहुत स्ट्रांग बनते हुए दिख रहे हो स्ट्रॉन्ग बन जाओगे अगर इस मेच्योर हो जाओगे आपकी एनर्जीज मेच्योर हो जाएंगी इस रेस्ट ऑफ द एय ट्वेंटी के ख़त्म होने से पहले पहले मेच्योरिटी में आ जाओगे अकेला अगर आप फील करो तो अकेला मत फ़ील करो आपको बोला जा रहा है आपकी फैमिली अगर आपका साथ नहीं दे रही है किसी डिसीजन में तो आपके फ्रेंड्स या आपके लवर आपके जो हैं जी एफ पी एफ वो आपका साथ देंगे इसमें ओके okay? या आपकी वाइफ हैं या फिर आपके फ्यंजें हैं वो आपके आपका साथ देने वाली है इस सिचुएशन में आपका ओके okay, अगर आपकी फैमिली नहीं मान रही कोई ना कोई काम से थ्री ऑफ ये आपको हर्ट होता हुआ दिख रहा है इस बात से आई डोंट नो वाई आप क्यों हर्ट हो रहे हो इतना ज़्यादा थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं यहाँ पे टेन ऑफ स्वॉर्ड्स ऐसा लग रहा है कि यस yes, आपकी लाइफ में कुछ ख़त्म हुआ है ठीक है इस टाइम पे कोई ना कोई आपको छोड़ कर गया है कोई ना कोई आपकी लाइफ से दूर चला गया है ठीक है जिस वजह से आप लोग इतने सैड फील कर रहे हो इतना ज़रा अकेला फील कर रहे हो इतना ज़रा हर्ट फील कर रहे हो, ओके, okay? सो so आपको कहा जाए हर्ट मत हो ओके okay? ये टाइम ही ऐसा है आपको अपने इनर स्टडी करनी चाहिए ओके okay? आपको अपने इंटरनल गाइडेंस के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है इस टाइम पे, ट्रस्ट करो अपने ऊपर ओके सो आपके लिए यही मैसेज है ट्रस्ट ऑन योर सेल्फ एंड सेवन ऑफ़ कप्स है गा यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी ऑप्शन डोज ओपन होते हुए दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे ओके सो आपको कहा जा रहा है आपके ऊपर डिसीजन है अब ये कि आपको अपनी लाइफ में क्या करना है बिकॉज आप यहाँ तो मुझे ऐसा लग रहा है आपके पास टाइम ही नहीं है रिलेशनशिप के लिए तो ऑफ़कोर्स आपको सिंगल रहना ही पड़ेगा इक्वेरियस रेस्ट ऑफ द ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में अगर आपका ब्रेकअप भी हो चुका है तो मुझे ऐसा लग रहा है आप सिंगल रहने वाले हो इक्वेरियस कुंभ राशि क्योंकि यहाँ पे आपके पास टाइम ही नहीं है आपके पास काम ही इतना है काम करते करते आपको दिन से रात हो जाती है आई डोंट नो हाउ कैसे आप इतना ज़्यादा हार्डवर्क कर पा रहे हो क्योंकि टेन ऑफ स्वर्ड्स के नर्जिज हैं आपको लग रहा है कि यस जो भी होना था हो गया है अब आगे मुझे अपने ऊपर फोकस करना है मुझ आपके अंदर होप है कि ये पर्सन आ जाएगा बट आपको है कि कोई बात या तो आप अपने दोस्त जो आपकी तरफ ऑप्शंस आई हुई हैं उसके ऊपर फोकस करने की कोशिश कर रहे हो कि उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा उलझ भी रहे हो अपनी लाइफ में उसकी वजह से आप बिजी बिजीनेस में भी फंसे हुए दिख रहे हो यहाँ पे ओके okay? आप लोग वर्गो साइन कैंसर पाइसिस टॉरस कैप्रिकॉन जब नाइल ब्रेक वेरिस के हो सकते ओके सो यहाँ पे सभी के सभी साइंस आ चुके हैं एक तरह से ओके okay? टॉरस और कैप्रिकॉन भी तो कैप्रिकॉन भी है यहाँ पे वर्गो आपके लिए इंपॉर्टेंट राशि हो सकती है ओके सो यहाँ पे गाइज मुझे आपको जो बताना था मतलब आप अपनी लाइफ में थोड़ा सा स्ट्रक थे तो उससे आप बाहर निकल जाओगे अपनी आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें एंड होते हुए दिख रही हैं मुझे यहाँ पे एंडनेस यहाँ पे दिख रही है ओके okay? सो so, आपके लिए यहाँ से आपकी एनर्जीज कैसी रहेंगी स्ट्रेस ऑफ दे ट्वेंटी में आपके लिए क्या आपकी एनर्जीज रहेंगी ओके वाओ किंग ऑफ पेंटिकल्स सो गाइज बहुत अच्छे एनर्जिज आई हैं यहाँ पे आपके मनी वाइज तो आप बहुत स्ट्रांग फील करने वाले हो अगर आप मैंने कहा ना आपका करियर वाइज तो अच्छा रहेगा बट लव लाइफ या आपकी लाइफ में किसी ना किसी ने आपको हर्ट किया है वो फैमिली मेम्बर भी हो सकता है वो लव पर्सन भी हो सकता है ओके सो बॉटम ऑफ द डेक डो टू स्पिरिट आपके लिए डोर्स ओपन हो चुके हैं स्पिरिट के आपको कहा जा रहा है आपके लिए डोर्स ओपन है स्पिरिट्स के सो आपको अपने स्पिरिचुअल लाइफ के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है आपको आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हुए भी दिख रहे हैं रेस्ट ऑफ द ईयर ट्वेंटी में बहुत ज़रा ईश्वर में मानने वाले एस्ट्रोलॉजी टैरो रीडिंग्स देखना ठीक है आपको अच्छा लगने लगेगा एंड ऑल्सो आपको बोला जा रहा है आपके लिए डोर्स ओपन है तो आपको पीस भी मिलेगी पीस भी प्रोवाइड की जाएगी आपको ठीक है अपनी लाइफ में एंड यहाँ पे आपके लिए थर्टी टू नंबर इम्पॉर्टेंट हो सकता है ऑल्सो फाइव नंबर इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर यू सो यहाँ पे गई स्मैन होल्डिंग का कॉइन अगर आप बिज़नेस मैन हो तो गई बिज़नेस में बढ़ोतरी होते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में आप लोग बहुत ज़्यादा ग्रो करते हुए दिख रहे हो मुझे यहाँ पे एंड ऑल्सो रेस्ट एंड रिजुविनेशन करने को कहा जा रहा है आपको कि okay, अपनी बॉडी को सो so, रेस्ट करो रेजविनेट करो ठीक है आपको बोला जा रहा है रेस्ट एंड रेजुबिनेशन करो सो so डैट आपकी लाइफ में अगर मनी इशूज़ चल रहे हैं तो वो भी ख़त्म होते हुए दिखेंगे अगर आप बॉडी वाइज हार्डवर्क करोगे फिजिकली अपने कुछ ना कुछ करोगे ओके सो ऑल्सो अपना रेस्ट भी करोगे मतलब जैसे होता है ना हम काम करके थक जाते हैं ठीक है सो मेडिटेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आपका मन एक आगत नहीं रह पाता आई डोंट नो वाई आपके कार्ड्स इतने ज़्यादा क्यों गिर रहे हैं कैप्रिक कैप्रिकॉन्स uh, के नहीं हुए ना किसी राशि में ऐसे हुआ बट यस एक्वेरियस आपकी राशि में ऐसा हो रहा है सो so, कोई ना कोई रीज़न हो सकता है इसका ठीक है सो गाइज यहाँ से देख लेते हैं आपकी लाइफ में क्या एडवाइस की जरूरत है इस टाइम पे क्या जानने की आपको ज़रूरत है जो बहुत ज़रूरी है आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती है वो चीज़ों के ओके सो यहाँ पे है गाइस आपके लिए क्वान यहाँ पे आपके लिए मैसेज है केयर एंड कंपैशन का अगर आप केयर शो करोगे लोगों को तो वो गाइज़ आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हुए दिख रहे हैं कंपैशन शो करोगे के। केयरिंग रहो लोगों के टुवर्ड्स ओके चूज़ टू बी लव चूज़ करो लव को ओके डू व्हाट इज़ राइट फॉर एवरीमन इन्वॉल्व वही करो जो सभी के लिए सही होगा ऑफ़र करो हेल्पिंग हैंड अगर किसी की ज़रूरत है ओके हेल्पिंग हैंड की तो ऑफकोर्स आप ऑफर कर सकते हो लेडी uh, पॉशिया है डिवाइन ऑर्डर आपको मिलता हुआ दिख रहा है यहाँ पर डू व्हाट यू फील इज़ राइट एंड इम्पॉर्टेंट लेसन इज़ अनफोल्डिंग सो आपको जो सच सही लग रहा है डू यू डू वट यू फील इज राइट जो आपको सही लग रहा है वही करियोगे एंड ऑल्सो ऐसे ही नहीं कि किसी की बातों में आकर वो काम करना है नो no. आपको अपने अकॉर्डिंगली करना है आपको उसके टू वर्ड्स क्या लग रहा है क्या फील हो रहा है उस काम के थ्रू ओके एंड एन इम्पॉर्टेंट लैसन इन इज ऑन फोल्डिंग सो आपके लिए पर्पल कलर भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आपको बोला जा रहा है कि आपको कोई ना कोई ऐसा लेसन अनफोल्ड होने वाला है जो बहुत इम्पॉर्टेंट रहने वाला है आपकी नेक्स्ट लाइफ के लिए ओके सो इम्पॉर्टेंट लेसन इज़ अनफोल्डिंग फॉर यू ओके सो ऑफर गोर हेल्पिंग हैंड्स गाइज ऑफकोर्स आप यूनिवर्स को कहो कि यस अगर आपने मेरे को चुना है सो थैंक यू सो मच बट अगर आपको हर्ट हो रखे ना पहले अपने आप को हील करो के okay? हीलिंग करो अपनी ओके गाइज सो हीलिंग के थ्रू ही अगर आप हील हो पाओगे तो आपका माइंड भी रिफ्रेश रहेगा ओके okay? एंड यहाँ से देख लेती है क्या एडवाइस है आपके लिए अ टाइम फॉर हील ओ माई गॉड गाइज सी रेस अगेन वेस्टर्न रेजुनेशन हीलिंग मैं क्या बोल रही थी अभी हीलिंग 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 ओके हील करो अपने आप को सो अ टाइम फॉर हीलिंग इट्स अ टाइम फॉर हीलिंग आइस हील करो अपने आप को के okay? ऐसा नहीं कि हील ही नहीं करना है अपने आप को आपको सो so यहाँ पे लुक एट द बिगर पिक्चर सो आपको बिगर पिक्चर की तरफ देखने की जरूरत है सेजेटेरियस साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है कुछ ना कुछ आपकी रीडिंग आइस कैप्रिकॉन uh, से मैच होते हुए दिख रही है मुझे यहाँ पे सो लुक एट द बिगर पिक्चर विन विन आउटकम इज़ फोकास्ट सो गाइज़ आपके लिए जीत आते हुए दिख रही है ठीक है विन विन आउटकम आपके लिए आते हुए दिख रही है सेजिटेरियस राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है कि सो गाइज़ अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो लाइक दिस रीडिंग एंड ऑल्सो यहाँ पे मैं आपको एक मैसेज देना भूल गई कि यस यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप कहीं ना कहीं न्यू बिगनिंग्स करते हुए दिख रहे होगे कुछ ना कुछ है आपकी लाइफ में जो खत्म हो रहा है इस रेस्ट ऑफ द ईयर ट्वेंटी से पहले पहले कुंभ राशि एक्वेरियस साइन एंड कुछ ना कुछ नई स्टार्ट होते हुए दिख रहे हैं आपके लाइफ में नया सूर्य उदय होता हुआ दिख रहा है यहाँ पे ऑप्शंस आपके सामने आएंगी आपको चूज करनी है कैसे चूज करनी है आपके ऊपर है ओके बट यस कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में नया स्टार्ट आ रहा है कुछ ना कुछ न्यू स्टार्ट करते हुए दिख रहे होके सो so गाइज़ अभी के लिए इतना ही हर हर महादेव राधे राधे गॉड ब्लसू एवरी वन अगर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है तो आप मुझे डी एम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में है टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर अगर आपको ऑल्सो गाइज अगर आप लोगों को चैनल को ज्वाइन करना है आप कर सकते हैं एंड ऑल्सो लाइक दिस रीडिंग सब्सक्राइब टू माई चैनल बेलेकन को दबा देना ऑल पे सेट कर देना अभी के लिए इतना ही बाय